दोस्तों आज 3 सितंबर है और आप देख सकते हैं कि आज अम्बाला में बहुत अधिक बारिश हुई है, जिसके कारण आप महेश नगर का हाल देख सकते हैं। और ये महेश नगर की गलियां हैं, आप देख सकते हैं सभी गलियां लास्ट तक पूरी भरी हुई है। और ये केडी वाली गली है। इसके बाद हम आपको दिखाते हैं थाने वाली गली। तो देखिए दोस्तों, ये थाने वाली गली है और इसमें से लोगों को आना जाने में बहुत दिक्कत हो रही है, बहुत अधिक पानी भर चुका है। तो देखिए आप, गाड़ी आ रही है, कैसी गाड़ी निकलती है यहाँ से। और कई बाइकें तो यहाँ पर बंद हो चुकी हैं। कई लोग बाइक में से पानी निकाल रहे हैं स्टार्ट करने के लिए। तो आप देख सकते हैं दोस्तों, गाड़ी आ रही है सामने से और बाइक है गिल्ला टोयोटा इनोवा गाड़ी है। देखिए आप कितना अभी जोर के साथ ये लोग बाहर निकले।